तेज दिमाग है तो जवाब देकर दिखाओ। पहले माहितो के कलर को ध्यान से देखो, फिर जोगो के कलर को ध्यान से देखो। अब गेटो के कलर को गौर से याद करो। अगर भूल गए तो समझ लो याददाश्त का खेल खत्म। चलो बताओ माहितो का कलर कैसा था। क्या तुमने डी वाला देखा था? अगर हां तो लाइक करो। अब जोगो का कलर बताओ। क्या तुमने ए वाला देखा था? अगर याद है तो सब्सक्राइब मारो। और अब आखिरी टेस्ट, गेटो का कलर क्या था? हिम्मत है तो कमेंट बॉक्स में लिखो।